अरे भगवान, ये पापा की परी अपने फोन के सामने अंडे को रखकर कुछ ऐसा करने लगती है जैसे मानो ये लड़की अंडे को फोड़ रही है। मतलब गजब यार। और अब दोस्तों, ये पागल बच्ची भी अपने फोन के सामने दूध के डब्बे को रखकर कुछ ऐसा करने लगती है जैसे मानो ये बच्ची दूध के डब्बे के ऊपर बैठी है। मतलब ऑसम यार। और अब दोस्तों, ये पागल लड़का भी अपने फोन के सामने फैन को रखकर कुछ ऐसा करने लगता है जिसका फाइनल रिजल्ट देखकर आप भी चौंक जाएंगे। पर उससे पहले ये वीडियो खूबसूरत लड़कियों का होता था तो आप लोग तो भर भर के लाइक करते थे। तो आज मैं देखता हूँ अपनी प्यारी सी माँ के लिए कौन कौन इस वीडियो को एक लाइक एक सब्सक्राइब करता है और साथ ही कमेंट में आई लव यू मॉम डैड लिखता है। और जो लोग अपने माँ बाप की इज्जत नहीं करते वह कृपया इस वीडियो से दूरी रहे। और अंत में ये लड़का कुछ ऐसा करने लगता है जैसे मानो ये लड़का फैन से उड़ रहा है।